सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब तो स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री च। जिस चैनल मैं बना रही हाँ सर्दी खांसी जुकाम नजले तो बचने वास्ते बहुत वधिया नुस्खा। तो वह कितना बनाऊँगी आप देखिए। हुण जिवें ठंड आ गई एकदम ज़्यादा ठंड आ गई है ना, सुक्की ठंड पै रही है। तो जिवें बहुत सारे वर्किंग लेडीज़ भी ने जेंट्स भी ने तो बाहर जॉब करन जाते तो उस टाइम ना एकदम ठंड पैंदी। मेरे मासी के मुंडे का मैसेज आया, कहना दीदी असी की करिए। कहता मैं एकम की वीडियो बनाया विखाई मासी को, कहता नहीं, कहता है कहता घर जाते जाते कहता इन्नी ठंड होंगी ना मत्त वज जाती है। तो सारा दी ना गल्लां दी कैलकुलेशन करके फिर मैं सोचा चल ठंड वास्ते भी आप वधिया जिहा कोई चीज़ बना दीए, क्योंकि पंजीरी बनाती है तो चश्मे वास्ते भी बनाता है। तो मैं सोचा मैं ठंड तो बचते भी मैं अपने भैन भरावां वास्ते कुछ बना ही देवां है ना। तो वो वास्ते अपन की चाहिए, ये छुहारे ने 100 ग्राम लिया मैं। इन्हों की जी गिटका मैं कढ़ लिया, क्योंकि जब गिटका तो बिना आप गिटका के समेत पीसांगे तो फिर गड़बड़ हो जाती है ना। तो इस करके मैं इन्हों की गिटका कढ़ चुकी, तुम भी एवं कर लेना। तो छुहारे सारों पता है कि इसकी तासीर जी बहुत ज़्यादा गर्म होंगी, ये सर्दियों में यूज़ किए जाते हैं। तो जे इन्होंने बेसाबा खादा जाए तो ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक भी है। मनक्के ने 100 ग्राम लै रही हाँ। इन्हों के सीड्स जोड़े वो मैं कढ़ लेने, तो तुम भी इन्हों के सीड्स कढ़ लेना। तो एक किशमिश होंगी, एक होंगे मनक्के, ठीक है। दुकान पर जो भी जाओगे ना तुम किशमिश नहीं लैनी हैगी, तुम मनक्के लै ले। मनक्किया जो फाइबर बहुत ज़्यादा होंगी है, तो ये भी जी तासीर इन्हों की गर्म होंगी, ये भी तुम ठंड में ही लै सकते हो। इन्हों आप गर्मियों में यूज़ नहीं कर सकते है। जे तुम गर्मी में यूज़ करने तो फिर इन्हों भ्यो के यूज़ कर सकते हो, रात को भ्यो के तो फिर सवेरे यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज इहदा गर्मी डायरैक्ट यूज़ ना करना कभी भी। हुण 1 चम्मच जी मोटी इलाची है, ये सीड्स मैं कढ़ ले ही तो उन्होंने मैं यूज़ कर रही हाँ। 1 चम्मच ही लौंग है, लौंग भी गर्म ही होंगे है। तुहानूं सारिਆਂ ਨੂੰ पता है कि लौंग वाली चाह सर्दियों में पीती जाए तो वह भी छाती में जी गर्म रखती है। 1 चम्मच ही मैं काली मिर्च ली है, काली मिर्च भी जी गर्म होंगी है। ये सारे जोड़े मैं गर्म चीज़ां ही लै रही हूँ, क्योंकि सर्दियों वास्ते समान बना रही हूँ, इस करके काली मिर्च भी मैं 1 चम्मच ली है। सुंड है, सुंड भी तुहानूं पता है कि जो डिलीवरी होंगी उस टाइम भी बना के खाधी जाती है, तो जो डिलीवरी होने वाली होए उस तो पहला भी जब 9 महीने के एंड में खाधी जाती है। तो जी सुंड है ना, सुंड मैं 2 चम्मच ली है। एक जी इसकी तासीर भी बहुत ज़्यादा गर्म होंगी है। हुण पिपली है, पिपली की तासीर गर्म होंगी है। पिपली जो जी होंगी है सर्दी खांसी जुकाम तिनों में काम आती। लौंग इलाची तो काली मिर्च, इन्हों का सारा का जो यूज़ है, जो खांसी लगी हुई है ना उदों भी आप काली मिर्च का यूज़ करते हैं, तो पिपली का भी यूज़ करते हैं, लौंग का भी यूज़ करते हैं, ठीक है। ये जैफल है, जिन्होंने नहीं पता उन्होंने वास्ते दसदा, ये जैफल है। जैफल जो जब छोटा बच्चा होंगे वो छाती रुक जाती है ना, जब न्यू बोर्न बेबी होंगे तो आप रगड़ के उन्होंने चम्मच पीस के देने तो उस टाइम छाती जी खुल जाती है। तो जैफल है, ये वड्डियां वास्ते भी छोटे वास्ते भी बहुत वधिया चीज़ है। जैफल है ना, इन्हें थोड़ा जिहा कुट लांगे, ये ज़्यादा हार्ड नहीं होंगे तो सॉफ्ट ही है। ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ यूज़ है ਛਾਈਆਂ ਤੇ भी ਹੁੰਦਾ है। ਹੁਣ ਜੈਫਲ ਇਹਨੂੰ मैं ਪੀਸਣ ਵਾਸਤੇ ਪਾ ਲਾਂਗੀ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਇਹਨੂੰ ਮਗਾ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। काली मिर्च हुण तो पीसी हुई सी, इहनूं पीसन की लोड़ नहीं हैगी। इधरों आप लौंग ले लेंगे, वड्डी इलाची, अच्छा मैं ना एक चाह की वीडियो बनाई, चाह के मसाले की वीडियो बनाई सी। तो जे मतलब कि तुहाडा जब फॉरन में रहते हो बर्फ़ भी पै रही है तो तुसी पंजीरी भी बनाई हुई है, यह समान भी बनाया, फिर भी ठंड लगी जाती है ना, तो उस टाइम तुसी इन्हां चाह वाली वीडियो देख लेना। वो मसाला बनाया ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। हर एक बंदा जब चाह पिएगा ना तो तुहानूं पूछेगा जरूर इस मसाले की रेसिपी मैनूं दे दो,
क्योंकि जब मसाले की रेसिपी जब मसाला बनाओ ना तो इन्नी टेस्टी बन जाता है। मतलब मसाला जो चाह यूज़ करोगे ना तो चाह तो टेस्ट देंदा ही देंदा है, तो नाले खुशबू भी सारे जो वेड़े या घर में फैल जाती है। तो हुण सारे तो पहले मैं इनू पीस लाँगी। हुण देखो मसाला जो पीस गया। हम तुसी को सोचोगे कि ना इन्हें मनक्के पीसने ते ना ही इन्हें छुहारे पीसे ने, इन्होंने आप अलग पीसांगे। वीडियो जी है पूरी वॉच करना, स्किप ना करना। स्किप करोगे तो फिर समझ नहीं आना है, फिर अद्धा अधूरी जानकारी कहते थोड़ी जी जानकारी ना खतरनाक होंगी है, अद्धी अधूरी जानकारी। हुण अभी मन्नू सी उन्होंने अद्धी जानकारी सी, चक्कर जाना आता है, बाहर आना नहीं आता है। इस करके जी अद्धी अधूरी नॉलेज है ना बहुत खतरनाक है। छुहारे पहले पा लेंगे क्योंकि जोड़े मनक्के ने ना ये नीचे जोड़े जार के चक्कर में फस जाते हैं। इकले पीसन की कोशिश ना करना, मशीन का जोड़ा है ना थोड़ा ये टुट जाएगा, जार का ये अंदरों ब्लेड जाए तो टुट जाना जे। हुण जी पीस चुके ने तो हुण ना मसाला ये ही पा लेंगे, नहीं तो ना जंग वाली गल हो जाएगी, जंग छिड़ जाएगी। मसाला चंगी तरह मिक्स नहीं होना है तो फिर तुम कहना सिर्फ जितने पूरी तरह दसिया नहीं। सुंड ते जिहड़ा मसाला पीसिया है वो आप इकट्ठे मिक्स करते जार च पाते ने। हुण मिक्सी नूं चला देंगे तो आप इन्हूं पीस लाँगे। आप खोलेंगे, आ देखो वधिया तरह जिहड़ा मसाला सारा मिक्स हो गया। खुशबू भी बहुत सोहनी आ रही है क्योंकि गर्म मसाले बहुत वधिया, मैनूं तो बहुत वधिया लगते हैं। खाया करो, वधिया रहिंदे ने, और सब्जी विच भी जान पा देंदे ने। हुण इन्हां दी ना गोलियां जी बना के रख लांगी। देखो कितनी सोहनी गोलियां बनदियां पे ना, इवें सारियां गोलियां बना लांगी। तो इन्हां नूं लैना कितना ना वो भी सुन लो, पहले मैंने गोलियां बना लें तो फिर दसदी हां। वधिया तरह गोलियां बनदी पे, समान है ना सारा मिक्स हो गया, सुंड भी मिक्स हो गई और जो मसाला पीसिया है वो भी मिक्स हो गया। हुण तुसीं सोचोगे कि छोटे बच्चों को भी इन्नी वड्डी गोली देनी, नहीं, छोटे बच्चों को सिर्फ एडी निन्नी जी गोली, नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए नन्ही मुन्नी गोली। जी सारी गोलियां बन के तैयार ने। हुण इन्हां नूं लैना किस तरह, वड्डियां ने तो एक गोली लैनी है दुध के नाल रात नूं, ठीक है, गर्म दुध के नाल एक गोली रात में ले लेना। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ सर्दी खांसी जुकाम सब तो बचे रहोगे, है ना। जे छोटे बच्चे किसी को प्रॉब्लम हो जाती है उन्होंने भी छोटी गोली बना के देनी है, वड्डी नहीं देनी है, छोटी गोली बना के देनी है, तो भी रात को दुध के नाल, ठीक है। तो ये जो सर्दी खांसी जुकाम तो बचे रहोगे। ये बहुत वधिया नुस्खा है, इनू घरे बना के रख लो क्योंकि बाहरले मुल्कों में इस टाइम जी ठंड बहुत ज़्यादा होगी, जब 25 दिसंबर आने वाला है ना, तो स्नोफॉल भी शुरू होने वाला है। तो उत्थे तुसीं ये चीज़ जरूर बनाओ तो ताकि तुम सर्दी तो बचे रहो, है ना। तो जे तुहानूं मेरी वीडियो पसंद आई है लाइक कर देना, नाले शेयर जरूर कर देना, वध तो वध शेयर कर देना ताकि वध तो वध लोगों का जो फायदा हो सके। क्योंकि ठंड का वेला ना, ठंड में जो दवाइयां खानियां बड़ियां औखियां ने, तो ये देसी चीज़ां खानियां बहुत सौखियां ने। तो वीडियो नूं लाइक जरूर करियो, तो मैनूं कमेंट जरूर करना कि तुसीं जो ये घरे बनाई है तो तुहानूं किन्ना फायदा होया। थैंक यू।